This call is now being recorded. Okay, so let's start the session. So what we have done in the last session, first of all, we revise the thing. First of all, we'll revise those things, and then afterward we will start with the new topic. Okay, that is IEEE 802.11 standard. First of all, let me remind you that we are in the chapter, that is chapter number 4, that is wireless LAN, that is wireless local area network. Okay, and in this particular chapter we have started with the advantages, then disadvantages, and the design goals of that particular wireless LAN. Okay, afterward we came up with the infrastructure and ad hoc type of network, because wireless LAN can be of two type. Okay, can form two categories. Okay, one is the infrastructure based network and the second is ad hoc network. Okay, regarding infrastructure, we had a discussion that the infrastructure networks are fixed, and they are having, you know, like a fixed access point, and all the wireless node can communicate with each other via access point only. Okay, and regarding ad hoc network, these are the temporary networks. Okay, these are the temporary networks, and these temporary networks can form at any time, any moment of time. You can form this type of network at any moment. Okay, you can form it, then you can collapse it. Okay, so in ad hoc network, you all can communicate with each other. Okay, if you are in the communication range of that particular this particular network, then all the wireless node can communicate with each other. So likewise, we had a discussion about this infrastructure based network and ad hoc network. Okay, now this is the first time that only 30 students are joined. Okay, 30 students have joined till now. 13 ये, and we have to go on. ठीक है, कोई वो नहीं, जितने आए, because we have to cover the things which are, you know, important from your examination point of view, so that you know, the things can be given from the this particular MCQs based वगैरह जो भी आए, तो you can cover it. So ठीक है, कंटिन्यू करते हैं. सो वी हैव सीन दिस इंफ्रास्ट्रक्चर बेस्ड नेटवर्क थियरी पार्ट, देन वी हैव सीन दिस डायग्राम पार्ट. ओके, सो इट वाज़ अ डायग्राम फॉर इंफ्रास्ट्रक्चर बेस्ड नेटवर्क. आई विल बी कवरिंग ऑल दिस इन वेरी फास्ट. ओके, एंड व्हाट एवर टॉपिक्स वी हैव टू कवर, आई विल कवर दैट आल्सो वेरी फास्ट, बिकॉज़ वी डोंट हैव मच टाइम. ओके, द टॉपिक्स आर मोर एंड वी हैव टू कवर मोर टॉपिक्स. सो चलो पहले मैं आपको चलते चलते बताऊंगा. सो दिस पार्ट वॉज कवर्ड. आफ्टर दैट एक्सप्लेनेशन पार्ट, देन ad hoc network. In ad hoc network, we got the diagram that we are having separate network. Okay, you can see this is a separate network, and there's no like fixed like thing, like we don't have any kind of access point which is you know, which is coordinating among the wireless node. Okay, यहाँ पर कोई आपको device नहीं दिख रहा है, यहाँ पर कोई भी device आपको नहीं दिख रहा है जो कि इन तीन wireless nodes को क्या कर रहा है, control कर रहा है. ऐसा कुछ नहीं, ad hoc network. ये तीनों आपस में आए, तीनों आए एक जगह पर, आपस में कम्युनिकेट किए, एंड दे जस्ट लीव. ओके, सो दिस टाइप ऑफ नेटवर्क कैन बी फॉर्म ऑन द स्पॉट. दिस इज द स्पॉन्टेनियस नेटवर्क. ओके, एंड कैन बी फॉर्म एट एनी मोमेंट ऑफ टाइम. सो वी हैड अ डिस्कशन अबाउट दिस एड हॉक नेटवर्क आल्सो. नाउ विल स्टार्ट विद द मेन टॉपिक, दैट इज IEEE 802.11 स्टैंडर्ड. ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल लेट मी रिमाइंड यू दैट दिस IEEE, आई थिंक लास्ट टाइम वी हैड अ शॉर्ट डिस्कशन अबाउट दिस IEEE, दैट दिस इज अ कम्युनिटी which make the thing standardized. Okay, which standardize the thing and which make the thing, you know, as a standard, so that can be used worldwide. Okay, so this wireless LAN. Okay, so this wireless LAN family is having, you know, it belong to the group of 802.x LAN standard. Okay, 802.1 इनका base number है, इनका base group है. Okay, उसके बाद में फिर 802.11 या आपका वायरलेस लैन के लिए 802.3
ईथरनेट के लिए है, 802.5 टोकन रिंग के लिए है, ऐसी अलग अलग स्टैंडर्ड, अलग अलग टेक्नोलॉजीज को अलग अलग ग्रुपिंग दी है. ओके, सो अलग अलग उनको नंबर्स, उनको स्टैंडर्ड नंबर दिए हैं. ठीक है, तो हमारा जो वायरलेस लैन है दैट इज IEEE 802.11, 802.11 इट बिलोंग्स टू वायरलेस लैन. ओके, तो जहां पर भी आपको कहीं पर भी इफ यू कम अक्रॉस दिस नेम दैट इज IEEE 802.11, सो इमीडिएटली योर माइंड जस्ट यू नो थिंक फॉर दैट्स IEEE 802.11 स्टैंडर्ड. ओके, सो लेट अस स्टार्ट विद दिस वन. यहाँ पर कुछ नहीं, ज्यादा कुछ नहीं है. द प्राइमरी गोल ऑफ द स्टैंडर्ड वाज द स्पेसिफिकेशन ऑफ द सिंपल एंड रोबस्ट वायरलेस लैन, सिंपल एंड रोबस्ट वायरलेस लैन व्हिच ऑफर्स टाइम बाउंडेड एंड असिंक्रोनस सर्विसेज. मतलब भाई अच्छे से सर्विस प्रोवाइड करे, जैसा का जैसे हमारा वाइड में हाल हुआ, यानी कि द थिंग्स व्हिच आर देयर इन द वाइड लैन दे आर नॉट एप्लीकेबल इन द वायरलेस लैन. तो इन द सेम वे इट मस्ट प्रोवाइड असिंक्रोनस सर्विस ऑल्सो, टाइम बाउंडेड सर्विस और बहुत सारी सर्विस चाहिए. Okay, and in this particular IEEE 802.11 standard, what we are going to learn? Okay, we are going to learn about the system and protocol architecture first. Okay, so सबसे पहले हम लोग जो सीखने वाले हैं वो है IEEE 802.11 का standard का system architecture. उसका जो architecture है हम लोग वो पढ़ने वाले हैं. ठीक है, उसके बाद में हमारे पास में उसके अंदर दो layers हैं. Okay. जो कि इस मतलब ये दो लेयर्स के बारे में डिस्कशन इसके अंदर, दैट इज द फिजिकल लेयर एंड द मीडियम एक्सेस लेयर. ये दो लेयर्स के बारे में पढ़ने वाले. यू कैन जस्ट रीड द स्टेटमेंट. मैं स्टेटमेंट रीड करने के बजाय आप लोगों को खुद ही समझा ले रहा हूँ जो भी है. सो यू कैन रीड इट लेटर आल्सो. वी इंट्रोड्यूस अबाउट द सिस्टम एंड प्रोटोकॉल आर्किटेक्चर ऑफ द इनिशियल IEEE 802.11. इसमें हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं? फर्स्ट ऑफ ऑल IEEE 802.11 स्टैंडर्ड का आर्किटेक्चर पढ़ने वाले हैं फर्स्ट थिंग. उसके बाद में उसका प्रोटोकॉल आर्किटेक्चर, उसका जो उसके उसके जो प्रोटोकॉल आर्किटेक्चर है वो पढ़ने वाले. ठीक है, और उसके अंदर दो लेयर मेन है, दैट इज फिजिकल लेयर एंड मीडियम एक्सेस लेयर. ओके, आफ्टर दैट यू कैन रीड इट ओवर हियर. आफ्टर दैट द कॉम्प्लेक्स एंड वेरी इंपॉर्टेंट मैनेजमेंट फंक्शन ऑफ द स्टैंडर्ड आर प्रेजेंटेड. उसमें अपना फिजिकल लेयर मैनेजमेंट है एंड मैक मैनेजमेंट है. ये दो मैनेजमेंट फंक्शंस है जो कि इसमें आते हैं. देखिए हम लोग को टाइम मिला तो कवर करेंगे, नहीं तो नहीं. ओके, मतलब उतना आता भी नहीं, बस बेसिकली आपको मतलब ये बता रहा है एक्चुअली कि ये सेक्शन में क्या क्या है. फाइनली दिस सब सेक्शन प्रेजेंट द एनहांसमेंट ऑफ द ओरिजिनल स्टैंडर्ड फॉर हायर डेटा रेट्स, दैट इज 802.11A एंड 802.11B. ओके, तो अब ये बात आप क्लियर कर लो कि IEEE 802.11 जो कि डब्ल्यू लैन का स्टैंडर्ड के ग्रुप में है. ओके, जो कि 802.x ग्रुप फैमिली का है स्टैंडर्ड. ओके, एंड विच इज फॉर वायरलेस लैन दैट इज. ओके, तो इसके अंदर भी दो कैटेगरीज है. ओके, इसके अंदर भी दो एनहांसमेंट है. द फर्स्ट एनहांसमेंट इज 802.11A एंड सेकेंड इज 802.11B. ओके, ये आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने यहाँ दोनों को मेंशन किया, तो लास्ट में है वो. लेकिन इसके बेस पर एग्जाम में मैंने क्वेश्चन आज तक नहीं देखा. ठीक है, so hopefully we are going to skip this particular topic and we are going to focus on two topic. The first topic would be IEEE 802.11 architecture. Okay, and second one protocol architecture of IEEE 802.11. yani ke pehle system architecture aur uska protocol architecture of IEEE 802.11. main bar bar aap log ko itna repeat iske liye kar raha hu so that aap log bhi samajh jaye ki ye do topic is particular section mein se important hai. IEEE 802.11 ka architecture and जिसको हम लोग सिस्टम आर्किटेक्चर बोलने वाले हैं, और फिर प्रोटोकॉल आर्किटेक्चर. सिस्टम आर्किटेक्चर एंड प्रोटोकॉल आर्किटेक्चर ऑफ IEEE 802.11. ठीक है, दिमाग में बिठा दो. स्टार्टिंग विद द सिस्टम आर्किटेक्चर फर्स्ट. ओके, वायरलेस नेटवर्क कैन एग्जिबिट टू डिफरेंट बेसिक सिस्टम. एज वी नो दैट वायरलेस लैन हैज बीन यू नो इंट्रोड्यूस इन टू सेक्शन. ओके, वन इज द इंफ्रास्ट्रक्चर बेस्ड नेटवर्क एंड द सेकेंड इज एडहॉक बेस्ड नेटवर्क. ये दो तो आपको पता है. ठीक है, कि वायरलेस लैन को हम लोग दो चीजों में रिप्रेजेंट करते हैं. एक तो या तो आपका मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर बेस्ड नेटवर्क रहेगा, या फिर सेकंड कौन सा है, एडहॉक बेस्ड नेटवर्क रहेगा. ठीक है, ये दो बेस्ड नेटवर्क है. तो यहाँ पर भी सिस्टम आर्किटेक्चर भी हम लोग को फिर दो बनाना पड़ेगा. गॉट द पॉइंट? सिस्टम आर्किटेक्चर भी एक नहीं रहेगा. अब बताओ, अगर एक बनाएंगे सिस्टम आर्किटेक्चर तो किसके लिए बनाएंगे?
वायरलेस लैन का, यानी IEEE 802.11 स्टैंडर्ड मतलब वायरलेस लैन का जो सिस्टम आर्किटेक्चर आप बनाओगे वो किसके लिए बनाओगे, वो इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए बनाओगे या एडहॉक के लिए बनाओगे, यहाँ पर क्वेश्चन। तो बेटर भाई चलो डिवाइडेशन कर देते, तो एक सिस्टम आर्किटेक्चर बनेगा इंफ्रास्ट्रक्चर बेस्ड नेटवर्क के लिए और एक आर्किटेक्चर बनेगा एडहॉक बेस्ड नेटवर्क के लिए, व्हाट द पॉइंट, ठीक है। सो नाउ वी हैव अ डायग्राम विच प्रेजेंट, let me present you the diagram of infrastructure based WLAN. okay, this is the system architecture of infrastructure based network. aisa hi ek diagram hamare paas mein architecture of ad hoc based wireless LAN bhi rahega, theek hai, just point clear kar do, chalo bahut simple hai, main bata raha hu aapko, iske andar kuch zyada nahi hai, kuch complex nahi hai, bas you need to remember the diagram and then you can write down each and everything whatever you want to write, theek hai, i'm sure about it. dekho abhi jo diagram hai ये सिस्टम आर्किटेक्चर है किसका, इंफ्रास्ट्रक्चर बेस्ड डब्ल्यूएलएन का, ओके। पहला जो डायग्राम देखे हम लोगों ने क्या देखे थे, वो सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर बेस्ड नेटवर्क जो कोर नेटवर्क कैसा होता है, लेट मी शो यू दैट डायग्राम फर्स्ट सो दैट यू विल अंडरस्टैंड मोर क्लियर। सो दिस इज द डायग्राम फॉर इंफ्रास्ट्रक्चर बेस्ड नेटवर्क। इन दिस इंफ्रास्ट्रक्चर बेस्ड नेटवर्क यू नो वी हैव दिस, वी हैव वन नेटवर्क, ओके, लेट मी शो यू विद द हेल्प ऑफ दिस बॉल पेन। तो ये मेरे पास में एक नेटवर्क है, ये मेरे पास में एक नेटवर्क है, ठीक है, ये मेरे पास में एक नेटवर्क है, ठीक है, मेरे पास में तीन अलग अलग वायरलेस नेटवर्क है एंड ऑल दीज वायरलेस नेटवर्क्स आर कनेक्टेड विद द हेल्प ऑफ एक्सेस पॉइंट, ओके, एंड ऑल दीज एक्सेस पॉइंट्स आर कनेक्टेड विद दिस वायर्ड नेटवर्क, ठीक है, ये बन गया आपका इंफ्रास्ट्रक्चर बेस्ड नेटवर्क। यहाँ पर कुछ चीजें आपको देखो फिक्स दिख रही है, क्या क्या फिक्स है, ये जो आपका बैकबोन केबल है ये आपका फिक्स केबल है, इंफ्रास्ट्रक्चर तो मतलब कोई ना कोई चीज फिक्स रहने वाली है, एक्सेस पॉइंट ये फिक्स है, यहाँ से यहाँ की जो लाइन गई एक्सेस पॉइंट की ये भी फिक्स है और यहाँ से यहाँ की जो लाइन गई वो भी फिक्स है, ओके, तो इतना पार्ट फिक्स है, बाकी ये जो डिवाइसेस है जो वायरलेस नोड्स है ये क्या है, ये वायरलेस, बट ये आपका इंफ्रास्ट्रक्चर भी, ये आपका कोर नेटवर्क है। अब इसी से हम लोग क्या बनाने वाले हैं, अपना आर्किटेक्चर, सिस्टम आर्किटेक्चर ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर बेस्ड डब्ल्यूएलएन, ओके, तो डायग्राम ऑलमोस्ट ये रहेगा, बस के अंदर हम लोग कुछ चेंजेस करने, क्या करने चेंजेस देखते हैं, फर्स्ट लेट मी रीड द थिंग अदरवाइज ये सब ऐसा वैसे रह जाएगा। सो दिस इज द फर्स्ट डायग्राम, सो दिस इज द सिस्टम आर्किटेक्चर ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर बेस्ड डब्ल्यूएलएन। अच्छा यहाँ पर लिखा हुआ है डब्ल्यूएलएन, बार बार IEEE 802.11 स्टैंडर्ड लिखने के बजाय मैंने सिंपली लिख दिया डब्ल्यूएलएन, बिकॉज वो स्टैंडर्ड किसका है, डब्ल्यूएलएन का स्टैंडर्ड है। Getting the things, okay? So IEEE 802.11 standard kiska hai? WLAN ka. So maine simply likha WLAN. So this is the system architecture. This is the system architecture of infrastructure based network. Aage jo diagram aayega, wo kya aayega? Architecture of IEEE 802.11 ad hoc wireless LAN. ठीक है, तो नाम यहाँ पर मैंने थोड़ा सा कुछ चेंज कर दिया, लेकिन यहाँ पर अब एडहॉक नेटवर्क के बेस पर आएगा, यहाँ पर जो है वो किसका है, यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर बेस्ड नेटवर्क का है, ओके। सो देखते इसमें क्या क्या है, डायग्राम बहुत सिंपल है, देखो सब कुछ सेम है, यहाँ पर कोई भी चीज चेंज नहीं हुई है, ठीक है। सो दिस इज माई नेटवर्क नंबर वन, ओके, वहां पर भी नेटवर्क नंबर वन था, वहां पर भी नेटवर्क नंबर टू था, तो यहाँ पर भी नेटवर्क नंबर टू है, यहाँ पर नेटवर्क नंबर थ्री है, ठीक है, तो चलो तीन कोई मतलब दूसरा वाला है, ठीक है, बिकॉज आपके जिसको बोलते हैं हम लोग क्या हम लोग देख रहे थे, सॉरी हाँ यू कैन सी this number indicate the standard belongs to the group of 802.x LAN standard, मतलब basically सारा का सारा जो family है वो किसकी है, LAN की है, ठीक है। अब LAN के बाद में फिर हम लोग के पास में wireless, हमारा हम लोग के पास में ethernet आया, ethernet मतलब अपना जो भी हम लोग केबल यूज करते हैं, तो ethernet केबल आया तो उसको हम लोगों ने स्टैंडर्ड दे दिया 802.3 ethernet standard। फिर किसी ने टोकन रिंग टेक्नोलॉजी यूज किया तो 802.5 टोकन रिंग स्टैंडर्ड, 802.4 किसी और का, 802.6 किसी और का, 7, 8, 9, 10 किसी और का, 802.11 जो आया वो वायरलेस लाइन के लिए दिया गया, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा जो है, हाँ ये यहाँ पर हो सकता है, यहाँ पर टोकन रिंग हो, इस पर्टिकुलर लोकेशन पे हो सकता है टोकन रिंग हो,
हो सकता इथरनेट हो सकता कुछ और टेक्नोलॉजी, कोई और स्टैंडर्ड यहाँ पर अटैच हो, ठीक है। तो चलो उसको उसको छोड़ दो, हम लोग ये दो पे कॉन्सेंट्रेट करते हैं। सो अगेन वी हैव दिस, वी हैव दिस नेटवर्क, वी हैव दिस नेटवर्क, इन दैट पर्टिकुलर नेटवर्क यू नो दिस नेटवर्क इज कनेक्टेड टू द डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम विद द हेल्प ऑफ एक्सेस पॉइंट। यहाँ पर हम लोग ने एक सिस्टम बना दिया जिसका नाम है डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, और एक्सेस पॉइंट के थ्रू हम लोगों ने कनेक्ट कर दिया नेटवर्क को। सो दिस इज द 802.11 लैन एंड दिस इज ऑल्सो 802.11 लैन। ओके, ये दो है, ये है एस टी ए, दैट इज स्टेशन, स्टेशन नंबर वन, ये है स्टेशन नंबर टू और ये है स्टेशन नंबर थ्री, ठीक है। तो स्टेशन नंबर वन टू एंड थ्री, स्टेशन नंबर वन इज कनेक्टेड टू एक्सेस पॉइंट नंबर वन, ओके। स्टेशन नंबर टू एंड थ्री आर कनेक्टेड टू एक्सेस पॉइंट नंबर टू, ये भी क्लियर है, ठीक है। इस पर्टिकुलर नेटवर्क को हम लोग बोलेंगे बीबीएस, दैट इज बेस स्टेशन बेसिक सर्विस सेट, बेसिक सर्विस सेट, दैट इज द बेसिक सर्विस सेट। लेकिन ये बीबीएस क्यों हो रहा है, बीएसएस होना चाहिए इसको। तो पहले उसका नाम तो बेसिक सर्विस सेट ही है, इसके नाम उसका बीएसएस ही चला है। अब यहाँ पर डायग्राम में हो सकता है कुछ थोड़ा सा हो गया हो बेसिक। हाँ देखो ना, यहाँ पर उसने बीबीएस लिखा है और यहाँ पर बीएसएस लिखा है, ठीक है। तो एक्चुअली ये बीएसएस है, दैट इज बीएसएस, बेसिक सर्विस सेट। ओके, जैसा आपको पता है हमारा वहाँ पर मोबाइल स्टेशन, उसके बाद में फिर आपका जो हम लोगों ने जीएसएम का आर्किटेक्चर देखे थे उसके अंदर पता था ना आपको, वैसे ही कुछ आपको नजर आएगा। चलो एक एक करके इसको हम लोग देखते हैं, पहले तब तक मैं रीड नहीं करूंगा तब तक समझ में नहीं आएगा। सो वी हैव सेवरल नोड्स, ओके, कॉल्ड स्टेशन, ओके, वी हैव सेवरल नोड्स कॉल्ड अ स्टेशन आर कनेक्टेड टू एक्सेस पॉइंट। यू कैन सी वी हैव स्टेशन नंबर वन, वी हैव स्टेशन नंबर टू, वी हैव स्टेशन नंबर थ्री, ऑल द स्टेशन आर कनेक्टेड टू एक्सेस पॉइंट। बस फर्क ये है कि स्टेशन नंबर वन एक्सेस पॉइंट नंबर वन को कनेक्टेड है और स्टेशन नंबर टू एंड थ्री आर कनेक्टेड टू एक्सेस पॉइंट नंबर टू। ओके, स्टेशंस आर टर्मिनल्स विद एक्सेस मैकेनिज्म टू द वायरलेस मीडियम एंड रेडियो कॉन्टेक्ट टू द एक्सेस पॉइंट। मतलब बस कनेक्टिविटी के लिए है, मतलब इसको अगर कम्युनिकेट करना है, इसको किसी और से कम्युनिकेट करना है तो वो मतलब वाया वाया किसके जाएगा, वाया एक्सेस पॉइंट के जाएगा। स्टेशन एंड द एक्सेस पॉइंट आर विद इन द सेम रेडियो कवरेज फ्रॉम अ बेसिक सर्विस सेट। ओके, तो ये आपका जो बेसिक, आपका जो एस टी ए वन है, दैट इज स्टेशन नंबर वन, जहाँ देखो यहाँ मैं मार्क कर रहा हूँ रेड से, ये मेरा स्टेशन नंबर वन है। माई स्टेशन नंबर वन एंड माई एक्सेस पॉइंट नंबर वन आर इन द सेम रेडियो कवरेज, आर इन द सेम नेटवर्क कवरेज। ओके, और ये दोनों को मिला के क्या बनता है, बेसिक सर्विस सेट बनता है, ठीक है। इसको हम लोग बीएसएस बोलते हैं। सो दिस इज माय बेसिस नंबर वन। द एग्जांपल शोस टू बीएसएस, यू कैन सी टू बीएसएस, एक बीएसएस यहां पर है और एक बीएसएस यहां पर है। बीएसएस वन एंड बीएसएस टू विच आर कनेक्टेड वाया डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, विच आर कनेक्टेड वाया डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। तो डायग्राम बहुत सिंपल है, बस डायग्राम को समझ समझ के आपको उसको लिखते जाना है। A distribution system, अब अभी distribution system क्या है? A distribution system connects several BSS. You can see one BSS, BSS number one and BSS number two. Both were connected with the distribution system. So your distribution system connects several BSS via access point to form a single network and thereby extend the wireless coverage area. Okay? So एक BSS दूसरे BSS को connect कैसे हो सकता है? They are going to connect each other with the help of access point, and both the access point will connect each other with the help of the distribution system. And we know that the access points are already connected with the distribution system. So when one or more BSS are together, and one or more BSS are collectively called as ESS, that is extended service set. You can see the diagram. So this is the BSS 1, okay, and this is the BSS 2, okay. Both the BSS are collectively called as ESS, that is extended service set. यहाँ पर देखो लिखा हुआ ESS, okay. So एक से ज्यादा BSS जब एक साथ में joint हो गए, you can see ये grey area के अंदर इसको mark किया हुआ मैंने,
तो ये जो मार्क किया हूं, तो दैट इज द ESS, दैट इज एक्सटेंडेड सर्विस सेट। ओके, देखो अब तक नया कुछ भी नहीं है, जो डायग्राम के अंदर है मैं वही आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, बाकी और नया कुछ भी नहीं। बस आपको एक बार डायग्राम अच्छे से पढ़ना है, अच्छे से देखना है और उसका एक्सप्लेनेशन अच्छे से करना है, और आपको उसी को लिखते जाना। एंड दिस नेटवर्क इज कॉल्ड एज एक्सटेंडेड सर्विस सेट, एज यू कैन सी आई हैव रिटन ओवर हियर, एंड हैज इट्स ओन आइडेंटिफायर, दैट इज ESS ID। तो हर ESS ID का एक आईडी होता है, मतलब सॉरी, हर ESS का एक आईडी होता है फ्रॉम विच अ नेटवर्क इज यूज्ड टू सेपरेट डिफरेंट नेटवर्क। ओके, एक नेटवर्क को दूसरे नेटवर्क से सेपरेट करने के लिए आईडी यूज करते हैं। विदाउट नोइंग द ESS ID, जो भी आपका एक्सटेंडेड सर्विस सेट है उसकी आईडी के बिना, एंड अज्यूमिंग नो हैकिंग, इट शुड नॉट इट इज इट शुड नॉट बी पॉसिबल टू पार्टिसिपेट इन द WLAN। तो कम्युनिकेशन जो है ना वो पॉसिबल नहीं होगा अगर कभी ESS ID नहीं। ऑब्वियसली सारे एक्सटेंडेड सर्विस सेट को आईडी प्रोवाइड होती है। सो दिस इज द एक्सप्लेनेशन ऑफ द आर्किटेक्चर ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर बेस्ड नेटवर्क। आई होप दिस इज क्लियर। मैं इसको दोबारा रिवाइज कर लेता हूँ, क्या क्या हम लोग ने इसके अंदर पढ़े हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव यू नो वी हैव द वायरलेस नोड। ओके, दिस वायरलेस नोड हियर आर कॉल्ड एज द स्टेशन। सो दिस स्टेशन नंबर 1, स्टेशन नंबर 2 एंड स्टेशन नंबर 3। ओके, ऑल आर दी स्टेशन, ऑल आर दी वायरलेस नोड, बट द ओनली डिफरेंस इज दैट दिस स्टेशन 1 इज कनेक्टेड टू एक्सेस पॉइंट नंबर 1। ओके, एंड दिस स्टेशन नंबर 2 एंड 3 आर कनेक्टेड टू एक्सेस पॉइंट नंबर 2। ओके, एंड बोथ द एक्सेस पॉइंट्स आर कनेक्टेड विद द हेल्प ऑफ दिस डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। व्हाट इज दिस डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम? दिस डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम अलाउज टू कनेक्ट मल्टीपल एक्सेस पॉइंट विद ईच अदर सो दैट दे कैन कम्युनिकेट। दे मींस हु? द वायरलेस नोड, और आई कैन से द स्टेशन। जो स्टेशन है, ये स्टेशन क्या कर सकते हैं फिर? दे कैन कम्युनिकेट विद ईच अदर। ये वाला स्टेशन इस वाले स्टेशन से कम्युनिकेट कर सकता है। तो यू नो इट इज पॉसिबल विद द हेल्प ऑफ दिस डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम ओनली। ओके, एंड दिस स्टेशन एंड एक्सेस पॉइंट कलेक्टिवली आर कॉल्ड एज BSS, दैट इज बेसिक स्टेशन बेसिक सर्विस सेट, दैट इज BSS। ओके, सो वी हैव 1 BSS ओवर हियर, वी हैव 2nd BSS ओवर हियर। ओके, सो दिस इज BSS नंबर 1, दिस इज BSS नंबर 2। ओके, सो व्हेन वी कलेक्ट और व्हेन वी जॉइन टू BSS, when we join two BSS, it forms ESS, that is extended service set. Okay, and each extended service set is having one ID. This is हम लोग जिसको बोलते हैं ESS ID. ठीक है, तो ID को मैं सिर्फ ID लिख देता हूँ, ESS ID को हम लोग simply, and this ESS ID is used in order to participate in the WLAN. Okay, I hope ये आपको समझ में आया होगा। कमिंग टू द नेक्स्ट पार्ट। ओके, जैसे हम लोग ने अभी इंफ्रास्ट्रक्चर बेस्ड नेटवर्क का देखे, वैसे अब एडहॉक बेस्ड नेटवर्क का है। IEEE 802.11 आर्किटेक्चर, सिस्टम आर्किटेक्चर ऑफ एडहॉक बेस्ड नेटवर्क। ओके, एडहॉक बेस्ड नेटवर्क ऑफ IEEE 802.11। बातों में और वर्डिंग में कंफ्यूज मत होना, बस आपने पहले हम लोगों ने कोर नेटवर्क देखा, इंफ्रास्ट्रक्चर, और बताता हूँ वापस से, इंफ्रास्ट्रक्चर, दिस इज द इंफ्रास्ट्रक्चर नेटवर्क, कोर नेटवर्क। ओके, और उसके बाद में फिर मैंने आपको एडहॉक नेटवर्क का कोर नेटवर्क बताया। ठीक है, तो ये कोर नेटवर्क है। अब यही चीज को आप IEEE 802.1 में कैसे देखते हैं, तो वो हम लोग डायग्राम देख रहे हैं, दैट इज द सिस्टम आर्किटेक्चर देख रहे हैं। देखो ये कोर कोर डायग्राम्स में कोर डायग्राम में जो हम लोगों ने पहले देखे, और ये वाले डायग्राम में जो कि हम लोग सिस्टम आर्किटेक्चर के फॉर्म में देख रहे हैं, तो कोर डायग्राम दैट इज नॉर्मल डायग्राम और सिस्टम आर्किटेक्चर में डिफरेंस ये होता है कि आपका जो सिस्टम आर्किटेक्चर होते हैं ना, तो सिस्टम आर्किटेक्चर के अंदर हर एक चीज को इम्प्लीमेंटेशन व्यू के साथ में देखते हैं। ओके, जैसे आप लोग अभी आपके प्रोजेक्ट के अंदर, आपके प्रोजेक्ट्स में आप लोग को कहा जा रहा है कि सिस्टम आर्किटेक्चर बनाओ। ठीक है, वाई आपको सिस्टम आर्किटेक्चर बनाने क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि सिस्टम आर्किटेक्चर अगर आपका सही बनेगा तो वही रिफर करके आप अपना इम्प्लीमेंटेशन मॉडल तक जाओगे। ठीक है, अच्छा, नॉर्मल अगर आपको किसी ने बोला आपके सिस्टम आपके प्रोजेक्ट का एक नॉर्मल डायग्राम बता दो, ठीक है, जैसे कि फ्लो डायग्राम हो गया, जैसे कि आपका एक सीक्वेंस डायग्राम या कोई दूसरा डायग्राम, वो डायग्राम को देख के कोई भी प्रोजेक्ट को इम्प्लीमेंट नहीं कर सकता,
वो लोग कर सकते हैं, इम्प्लीमेंट हम लोग नहीं कर सकते। लेकिन आपका जो सिस्टम आर्किटेक्चर रहेगा वो सिस्टम आर्किटेक्चर देख कर कोई भी आपके प्रोजेक्ट को इम्प्लीमेंट कर सकता है। चलो ठीक है, हाँ ऐसा मॉड्यूल चाहिए, यहाँ ये मॉड्यूल, इसको ये इनपुट मिल रहा है, ये आउटपुट दे रहा है, ये आउटपुट दूसरे मॉड्यूल को जा रहा है, ये मॉड्यूल ये इनपुट लेने के बाद में ये आउटपुट प्रोड्यूस कर रहा है, ये इन्फॉर्मेशन डेटाबेस में जा रही है, एंड ऑल दैट। ठीक है, तो ईच एंड एवरीथिंग फ्रॉम इम्प्लीमेंटेशन पॉइंट ऑफ व्यू यू विल गेट द सिस्टम आर्किटेक्चर। ओके, सो लेट अस सी द सिस्टम आर्किटेक्चर ऑफ एडहॉक बेस्ड वायरलेस लैन, दैट इज IEEE 802.11 स्टैंडर्ड। ठीक है, पहले देखे हम लोगों ने इंफ्रास्ट्रक्चर बेस्ड नेटवर्क का, अब देख रहे हैं एडहॉक नेटवर्क। ठीक है, या आपका सिस्टम आर्किटेक्चर है, वो कोर नेटवर्क था, वो कोर डायग्राम था, ये सिस्टम आर्किटेक्चर। अच्छा, सबसे पहले रिवाइज करते हैं, इसमें क्या था, या ये था आपका एडहॉक बेस्ड नेटवर्क। ठीक है, इसको हम लोगों ने सिंपल डायग्राम, कोर डायग्राम, सो दीज आर दी वायरलेस डिवाइसेस, यू नो वायरलेस नोड जिसको आपने बोला था, दिस इज द वायरलेस नोड, वायरलेस नोड नंबर 1, 2, 3, 4, 5, 6। इसमें है, ये है 1, ये है 2, और ये है 3, ये है 4, ये है 5, ओके, और ये है 6, ओके। तो ये आपका एडहॉक नेटवर्क है, तो ये जो एक पर्टिकुलर जो आपको सिस्टम नजर आ रहा है, जो एक सर्कल नजर आ रहा है, दैट इज माई एडहॉक नेटवर्क। ठीक है, दिस इज माई एडहॉक नेटवर्क नंबर 1, एंड दिस इज माई एडहॉक नेटवर्क नंबर 2। ठीक है, ये नेटवर्क नंबर 2 है। एडहॉक नेटवर्क क्यों बोल रहे हैं हम लोग इसको, एडहॉक मीन्स टेम्पररी, द नेटवर्क कैन बी फॉर्म इंस्टेंटेनियसली एंड कैन बी कोलैप्स ऑन द स्पॉट। ठीक है, ऑन द स्पॉट फॉर्म करो और काम होने के बाद में ऑन द स्पॉट उसको गिरा। ठीक है, सो ऑल दीज आर दी कम्युनिकेटिंग नोड, ओके, दीज आर दी वायरलेस नोड, ओके, व्हिच आर कमिंग फ्रॉम डिफरेंट लोकेशन, दे केम एट पर्टिकुलर पॉइंट, ओके, दे केम एट पर्टिकुलर पॉइंट, दे कम, दे कनेक्ट, दे ट्रांसफर द डेटा, दे कम्युनिकेट एंड दे जस्ट लीव। ओके, दिस इज द एडहॉक नेटवर्क। ओके, दे ऑल कैन कम्युनिकेट विद ईच अदर। ओके, इस पर्टिकुलर रेंज के अंदर जो भी डिवाइस आएगा, तो ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला, जितने भी डिवाइस है, दे ऑल कैन कम्युनिकेट विद ईच अदर, बट वॉज नॉट पॉसिबल इन केस ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर बेस्ड नेटवर्क। इन इंफ्रास्ट्रक्चर बेस्ड नेटवर्क वी हैव टू कम्युनिकेट वाया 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 एक्सेस पॉइंट। ठीक है, सो वी हैव टू कम्युनिकेट वाया एक्सेस पॉइंट, बट इन द एडहॉक नेटवर्क, इफ यू आर इन द कवरेज एरिया, इफ यू आर इन द रेडियो कवरेज, then there's no need to fix any access point, okay? You all can communicate directly with others in the radio coverage. जैसे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर कि 1, 2, 3, ये तीनों devices है यहाँ पर, they can communicate with each other. कोई नहीं यहाँ पर, अब समझ में आया, ad hoc network आपका है, अब इससे हम लोग system architecture बनाते हैं। ठीक है, इसको मैं रिमूव कर देता हूँ, otherwise वो fix हो जाएगा। Okay, so this is the system architecture of IEEE 802.11 ad hoc wireless LAN. Okay, so as you can see, this is the one ad hoc network. Okay, ye aapka ad hoc network, isko hum log bol rahe 802.11 LAN. So this is another 802.11 LAN. Okay, ye hai mera ek ye hai mera ek network aur ye hai mera dusra network. Okay, is particular network mein kitne stations hai, स्टेशन नंबर 1, स्टेशन नंबर 2, स्टेशन नंबर 3, ओके, दे ऑल आर कम्युनिकेटिंग विद ईच अदर। ओके, यहाँ पर कोई एक्सेस पॉइंट, कोई डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर का फंडा नहीं है, जैसे हम लोग ने डायग्राम में देखा। ठीक है, इस पूरे नेटवर्क को हम लोग क्या बोलेंगे, IBSS। जैसे वहां पर क्या था, BSS था, BSS स्टैंड फॉर व्हाट, चलो कोई बोला आप में से मुझे, What do you mean by BSS? लिख के भेज दो। अरे बोलो BSS क्या है? बेसिक सर्विस सेट, एक ही जन बोला, so set. Okay, so this is the basic service set in case of the infrastructure based network. Okay, but यहाँ पर हमारे पास में जो ये जो network है, जिसको हम लोग
इंफ्रास्ट्रक्चर बेस्ड नेटवर्क में, इंफ्रास्ट्रक्चर बेस्ड नेटवर्क में क्या बोलते थे, वहां पर उसको बेसिक सर्विस सेट बोलते थे। यहां पर उसका आके नाम चेंज हो गया, क्या नाम हो गया, इंडिपेंडेंट बेसिक सर्विस सेट। ओके, बस इतना फर्क है और कुछ नहीं। इंडिपेंडेंट क्यों बोले हम लोग नहीं, बिकॉज यहाँ पर वी आर नॉट डिपेंडेंट ऑन एनी काइंड ऑफ एक्सेस पॉइंट। यहाँ पर हम लोग के पास में कोई एक्सेस पॉइंट नहीं है, आप देख सकते हो यहाँ पर कोई दिख नहीं रहा, ना यहाँ देखा कॉर्नर पे, कहीं पर भी कोई एक्सेस पॉइंट नहीं है। ओके, सो दिस इज यू नो दिस नेटवर्क इज इंडिपेंडेंट ऑफ अदर्स नेटवर्क। ओके, सो आई कॉल इट एज द आईबीएस, दैट इज इंडिपेंडेंट बेसिक सर्विस सेट। ओके, इन द सेम वे दिस इंडिपेंडेंट बेसिक सर्विस सेट, दिस इज वन। ओके, अगेन वी आर हैविंग द नेक्स्ट नेटवर्क इन विच ओनली स्टेशन नंबर 5, ओके, स्टेशन नंबर 5, स्टेशन नंबर 4, ओनली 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 टू नोड्स आर देयर। ओके, एक नोड तो हो नहीं सकता, उसको हम लोग आईबीएसएस बोलेंगे नहीं, जब तक एक से ज्यादा नहीं होंगे और आपस में कम्युनिकेट नहीं करेंगे, देन वी कांट कॉल इट एज अ बीएसएस, दैट इज बेसिक सर्विस है। सो इन दिस पर्टिकुलर 802.11 लैन, दैट इज इन द सेकंड नेटवर्क, वी हैव टू वायरलेस नोड, इन दिस आर्किटेक्चर वी कॉल इट एज अ स्टेशन। ओके, यहाँ पर क्या था, स्टेशन नंबर 1 था, यहाँ स्टेशन नंबर 2 था, यहाँ स्टेशन नंबर 3 था, ठीक है, ये स्टेशन नंबर 4 है, ओके, और ये स्टेशन नंबर 5 है। ओके, सो दिस स्टेशन नंबर 4 एंड 5 आर कनेक्टेड विद ईच अदर एंड दे हैव फॉर्म अनदर आईबीएसएस। ओके, दैट इज इंडिपेंडेंट बेसिक सर्विस सेट, आई कॉल इट एज अ इंडिपेंडेंट बेसिक सर्विस सेट 2। ओके, दिस इज 1 एंड दिस इज 2। ओके, सो यहाँ पर कोई ऐसा फंडा नहीं कि दोनों को ज्वाइन करोगे और एक्सटेंडेड आईबीएसएस बनाओगे, आईबीएसएस एक्सटेंडेड बनाओगे, ऐसा कुछ नहीं। वहां पर फिक्स था और डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम था आपका बीच में, जो कि इन सबको कनेक्ट कर रहा था आपस में। सो वी हैव फॉर्म द ईएसएस, दैट इज एक्सटेंडेड सर्विस है, बट यहाँ पर इनका नेटवर्क अलग अलग है, इनका कोई एक्सेस पॉइंट से लेना देना नहीं है, दे आर फ्रीलांसर। ओके, एंड दे आर वर्किंग इन देयर ओन डोमेन, ये अपने अपने डोमेन में काम कर रहे हैं, सो दे विल नॉट फॉर्म द ईएसएस, दैट इज एक्सटेंडेड सर्विस सेट, नहीं बनाएंगे। ओके, दोनों के अंदर डिफरेंस पता चला, वहां पर स्टेशन बोलते हैं, यहाँ पर भी स्टेशन बोलते हैं, वहां पर बीएसएस बोलते हैं, यहाँ पर आईबीएसएस बोलते हैं। ओके, वहां पर एक्सेस पॉइंट के थ्रू आपस में कनेक्ट होते हैं, यहाँ पर एक्सेस पॉइंट नहीं लगेंगे। वहां पर एक्सेस पॉइंट को कनेक्ट करने के लिए आपको ईएसएस, सॉरी आपको डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम लगता है, यहाँ पर जब एक्सेस पॉइंट ही नहीं है तो आपका आपका डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम आने का सवाल ही नहीं, ठीक है, समझ में आ रहा है। वहां पर बीएसएस बोलते थे, यहाँ पर आईबीएसएस बोलते हैं, दैट इज इंडिपेंडेंट बेसिक सर्विस है। ओके, तो यही है आपका सिस्टम आर्किटेक्चर ऑफ IEEE 802.11 एड हॉक बेस्ड नेटवर्क। जो पिछला वाला था वो कौन सा था, इंफ्रास्ट्रक्चर बेस्ड वाला नेटवर्क, ठीक है। सो दिस पॉइंट शुड बी क्लियर इन योर माइंड, जब एग्जाम में क्वेश्चन, आप मैं आपको अभी क्वेश्चन निकाल के बताता हूँ, काफी बार क्वेश्चन एग्जाम में आया है, आर्किटेक्चर ऑफ IEEE 802.11 स्टैंडर्ड, दैट इज आपका इंफ्रास्ट्रक्चर बेस्ड नेटवर्क एंड एडहॉक बेस्ड नेटवर्क, दोनों एग्जाम में क्वेश्चन आए हैं। स्टार्ट करता हूँ मैं 18 से, तो हाइपर लाइन, ये भी अभी आगे आने वाला है हम लोग को, ठीक है। यहाँ पर क्वेश्चन नहीं आया आप लोग को, इस पर्टिकुलर चैप्टर में से एक क्वेश्चन आया हाइपर लाइन का, हाइपर लाइन 1, हाइपर लाइन 2, ये दो टॉपिक आने वाले इसके बाद, तो इस पर्टिकुलर चैप्टर में से ये वाला आया नहीं, ठीक है। देखो ITCP स्मूथ TCP, ये देख सकते हो, मतलब बता रहा था आपको, हाइपरलाइन 2 यहाँ पर आया है, हाइपरलाइन 2 इस पर्टिकुलर चैप्टर, जो चैप्टर हम लोग पढ़ रहे हैं ना, उस चैप्टर में से हाइपरलाइन 2 आया, मतलब हाइपरलाइन 1 भी आया, हाइपरलाइन 2 भी आया, ठीक है। हाइपरलाइन 1, हाइपरलाइन 2, ब्लूटूथ, तीनों में कंपैरिजन, तो IEEE 802.11 स्टैंडर्ड, तीनों में कंपैरिजन करने बोला है।
experience synchronization in 802.11 MAC management for both infrastructure as well as ad hoc wireless LAN. ठीक है, यहाँ पर MAC management के बारे में कुछ है, Hyperlan 1, Hyperlan 2 and 802.11 WLAN. ठीक है, कंपेयर में IEEE 802.11 and Hyperlan 2. तो भैया Hyperlan 1, Hyperlan 2, 802.11 ये तीनों के बेस पर क्वेश्चन आ सकते हैं एग्जाम में. तो उसके उसके बेस पर अब ये आप लोग का थियोरी पेपर है, इसके लिए डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा है, मगर ये एमसीक्यू बेस्ड अगर आपके एग्जाम होगा तो उसके अंदर क्वेश्चन के टाइप अलग हो जाएंगे, तो उतना ज्यादा वो नहीं है. चलो ठीक है, तो ये मैं आपको फिर बता रहा था कि कैसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा है. ये हो गया. सो मैंने क्या बताया था आप लोगों को कि एक तो है सिस्टम आर्किटेक्चर, सिस्टम आर्किटेक्चर ऑफ IEEE 802.11. ओके, अब 802.11 स्टैंडर्ड किसका है? WLAN का है. WLAN की दो कैटेगरी कौन सी है? एक तो इंफ्रास्ट्रक्चर बेस और एक एडहॉक बेस. तो हम लोग ने दोनों सिस्टम आर्किटेक्चर देख ली, दैट इज इंफ्रास्ट्रक्चर बेस भी और एडहॉक बेस नेटवर्क के, दोनों के सिस्टम आर्किटेक्चर हम लोग ने देख ली. ठीक है, उसके बाद का जो टॉपिक है आप लोग का, ये इसका एक्सप्लेनेशन है. एक्सप्लेनेशन मैंने किया नहीं, डायरेक्टली आपको मैंने बता दिया. ठीक है, सो द सेकंड टॉपिक इज प्रोटोकॉल आर्किटेक्चर. जैसे वहां पे सिस्टम आर्किटेक्चर था दोनों का सिस्टम आर्किटेक्चर था, यहाँ पर प्रोटोकॉल आर्किटेक्चर है. प्रोटोकॉल आर्किटेक्चर अलग अलग नहीं रहेगा, प्रोटोकॉल आर्किटेक्चर सेम रहेगा. ठीक है, सो प्रोटोकॉल आर्किटेक्चर के अंदर बेसिकली इट कवर्स ओनली द फिजिकल लेयर एंड मीडियम एक्सेस कंट्रोल लेयर. यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं the IEEE 802.11 standard only covers the physical layer, that is PHY, जहां पर भी PHY आया मतलब के physical layer, and medium access layer, that is MAC, MAC, okay, like the other 802.x LAN 2. ठीक है, तो जैसा दूसरे आपकी इस family को belong करते हैं और वैसे token ring है, ethernet है, वैसे आपका 802.11 LAN है, sorry LAN नहीं, WLAN है. इसके अंदर दो मेन आपके क्या है, लेयर्स है, एक तो फिजिकल लेयर और एक मैक लेयर. ठीक है, तो फिजिकल लेयर को PHY से और मीडियम एक्सेस लेयर को MAC से. ठीक है, दोनों करें. दोनों के अंदर एक चीज और मैं बता दूं, योर फिजिकल लेयर दैट इज PHY इज सब डिवाइडेड इनटू फिजिकल लेयर कन्वर्जेंस प्रोटोकॉल PLCP. एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन नहीं है, लेकिन वाइवा क्वेश्चन हो सकता है. ठीक है, सो आपका फिजिकल लेयर को प्रोटोकॉल आर्किटेक्चर IEEE 802.11 प्रोटोकॉल आर्किटेक्चर के अंदर आपकी फिजिकल लेयर को दो लेयर में डिवाइड किया है, दैट इज फिजिकल लेयर कन्वर्जेंस प्रोटोकॉल PLCP, कुछ नाम अजीब सा है बट नाम दिया है, एंड फिजिकल मीडियम डिपेंडेंट सब लेयर PMD, ये दो नाम उसके लिए. ठीक है, सो दो सब लेयर में इसको डिवाइड किया है. और सेकेंड थिंग, एक तो आपका फिजिकल था और दूसरा कौन सा था, मीडियम एक्सेस लेयर, दैट इज MAC. ओके, द बेसिक टास्क ऑफ MAC लेयर कंप्राइज मीडियम एक्सेस, मीडियम के एक्सेस को कंट्रोल करना, फ्रेगमेंटेशन ऑफ यूजर डेटा एंड एनक्रिप्शन, ये तीन उसके काम है MAC के. और फिजिकल लेयर के दो लेयर सब लेयर कौन सी है, फिजिकल लेयर कन्वर्जेंस प्रोटोकॉल एंड फिजिकल मीडियम डिपेंडेंट सब लेयर. दिस इज द डायग्राम, this is the diagram for IEEE 802.11 protocol architecture and bridging. Diagram देखो, बहुत simple diagram में अगर exam में question आता है तो कम से कम आप लोग diagram draw करने पर आपके 2-3 marks तो पक्के हो जाएंगे. उसके बाद में obviously एक बार diagram बन गया तो उसको देख के explain करना not a big deal for you people. You can always you can easily explain this particular diagram. Diagram में क्या है, started with the mobile terminal. ठीक है, या मोबाइल नोड जिसको हम लोग बोलते थे, तो कब तक हम लोग का चल रहा था, आपका मोबाइल नोड और आपका फिक्स नोड. यहाँ पर नाम दे दिया मोबाइल टर्मिनल एंड फिक्स टर्मिनल. ठीक है, अब जो टर्मिनल आपका फिक्स है उससे अटैच कौन सा नेटवर्क रहेगा, इंफ्रास्ट्रक्चर बेस्ड नेटवर्क. बिकॉज इंफ्रास्ट्रक्चर बेस्ड नेटवर्क में क्या होता है, आपकी चीजें कुछ ना फिक्स होती है, इसके लिए वो फिक्स पार्ट में चला गया. और एक्सेस पॉइंट के अंदर क्या होता है, इट इज मोर रिलेवेंट विद द वायरलेस डोमेन. तो ये आपका मोबाइल नोड से कनेक्ट. So access point is now connected with the mobile terminal and your infrastructure network is connected with your fixed terminal. अब देखो ये protocol architecture में है क्या?
इसमें सिंपल आपके मोबाइल टर्मिनल पे कौन कौन सी लेयर हो सकती है, एक तो फिजिकल, दूसरा एमएसी, तीसरा एलएलसी दैट इज लॉजिकल लिंक कंट्रोल, आईपी, टीसीपी एप्लीकेशन में कुछ लेयर, इनका इनका कुछ यूज नहीं है, बस अच्छा से दिखाने के लिए नाम लिया है इनका। बट जो मेन काम है, जो मेन फोकस है, वो दो लेयर पे, दैट इज एमएससी और पीएचवाई, सॉरी पीएचवाई और एमएससी, दैट इज फिजिकल एंड मीडियम एक्सेस कंट्रोल। ओके, इसका पूरा एक्सप्लेनेशन है, मैं भी चाहता कि और एक्सप्लेन करूं, तो ये पूरा एक्सप्लेनेशन है, अभी मैं सब लोग कल बाद में देखते हैं, ठीक है। तो ये जो आपका जो डायग्राम है, तो डायग्राम का एक्सप्लेनेशन ये स्लाइड में है, ठीक है। उसके बाद में मैक मैनेजमेंट, अभी बात निकली थी ना मैक मैनेजमेंट की, तो मैक मैनेजमेंट है, और फिर बाद में हम लोग सिंपली हाइपरलाइन चालू करेंगे, ठीक है। तो हाइपरलाइन, हाइपरलाइन वन से स्टार्ट करेंगे, उसका डायग्राम, फिर हाइपरलाइन टू वगैरह से हम लोग स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो मेन हम लोग को क्या कवर करना है, कल हम लोग क्या कवर करेंगे, बेसिकली फर्स्ट विल अंडरस्टैंड विद दिस IEEE 802.11 प्रोटोकॉल आर्किटेक्चर एंड ब्रिजिंग, ये वाला डायग्राम समझेंगे विद द हेल्प ऑफ दिस स्लाइड, एंड देन आफ्टर दैट मैक मैनेजमेंट कैसे हुआ है, उसके बाद में डायरेक्टली हाइपरलाइन स्टार्ट करेंगे। सो कल अगर ये हो गया तो हाइपरलाइन कल ही स्टार्ट कर देंगे, हाइपरलाइन वन, हाइपरलाइन टू, ये दोनों हम लोग को पढ़ना है, ठीक है। हाइपरलाइन वन और हाइपरलाइन टू होने के बाद में, लेट मी शो यू, हाइपरलाइन वन, हाइपरलाइन टू होने के बाद में ब्लूटूथ ऐसा टॉपिक है जो कभी कभी एग्जाम में पूछता है, कभी कभी, हर बार नहीं, आपने अभी देखा ब्लूटूथ हर बार नहीं आया। तो ब्लूटूथ का तो वैसे सिंपल है, आप लोग को मालूम है पिकोनेट, दो पिकोनेट को मिलाओ, स्कैटर नेट वगैरह का कॉन्सेप्ट आप लोग को पता है, तो मे बी पॉसिबल दैट वी कैन स्किप दैट पर्टिकुलर टॉपिक दैट इज ब्लूटूथ, एंड देन वी विल फोकस ऑन दिस पर्टिकुलर टॉपिक दैट इज वाईफाई सिक्योरिटी, ठीक है। वाईफाई सिक्योरिटी भी थोड़ा सा देखना है, इसके ऊपर भी बेस पे भी क्वेश्चन आते हैं। ये चैप्टर फटाफट वाइंड अप करना है, उसके बाद में फिर उसे दूसरे दूसरे चैप्टर में से हम लोग देखेंगे क्या कवर हो सकता है, बिकॉज अगेन वही चीज, टाइम ज्यादा नहीं है, लेट मी टेल यू एंड शो यू, मोबिलिटी मैनेजमेंट, ये इन दो टॉपिक्स, इन दो चैप्टर के अंदर से हम लोग लिटरली वही टॉपिक्स निकल, मैं देखूंगा, वर्कआउट करूंगा, मैं पिक अप ओनली दोस पॉइंट व्हिच आर इंपॉर्टेंट, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, तो वही मैं पॉइंट निकालूंगा और वही हम लोग पढ़ेंगे, बिकॉज आज आज 14 है, टाइम देखो कितना है, आप लोग का 19 को अगर एग्जाम है तो उसके बाद में फिर हम लोग को टाइम मिलता है कि नहीं मिलता, ये हम लोग को पता नहीं, अगर टाइम नहीं मिला तो फिर हमारे पास में यही भी कैसे, और कुछ नहीं हमारे पास में। तो मुझे तो लगता है कि ये जो हमारा है, ये जो वीक है, इसके अंदर हम लोग ये चैप्टर ही कवर कर पाएंगे, तो कल हम लोगों को किसी हालत में हाइपरलाइन वन, हाइपरलाइन टू खत्म करना है, और उसके बाद में फिर कल रहेगा थर्सडे ना, फ्राइडे को लेक्चर नहीं होता है हमारा ना, फ्राइडे को पॉसिबल हो तो देखिए, हम लोग को एक लेक्चर मिला तो ठीक, अपने किसी का लेक्चर लेके उसके अंदर हम लोग, मैं आपको वाईफाई वगैरह का जो मतलब टॉपिक है कौन सा वाला, ये वाला वाईफाई सिक्योरिटी, ये हम लोग ट्राई करेंगे, कोशिश करेंगे एक लेक्चर में इसको वाइंड अप करने की, हमारे पास ये भी अभी बचता है, टॉपिक हमारे बहुत सारे हैं, क्योंकि इसका मैनेजमेंट एक्चुअली सही नहीं है, लोगों ने मैनेज सही नहीं किया, बहुत सारे टॉपिक एक साथ में दे दिए। एनी कमेंट्स, एनी टिप्पणी फ्रॉम योर साइड,